हेलो बच्चों, आप मेरे साथ 5 वॉल्स के नाम तो जान ही चुके हैं। A, E, I, O, U। हमने पिछली वीडियो में बात की थी वॉल ए के बारे में, जिसकी साउंड है ए। तो चलिए इससे कुछ वर्ड्स और बनाते हैं। ब ए ड, बैड, बैड। ड ए ड, dad, dad। ह ए ड, had, had। ल ए ड, lad, lad। म ए ड, mad, mad। स ए ड, sad, sad। आज एक बात पेरेंट्स के साथ, कोशिश करें कि बच्चा SAD सैड ऐसे वर्ड को याद ना करे, LAD लैड ऐसे वर्ड याद ना करे। हमेशा बच्चे को साउंड के साथ काम करवाएं, जैसे कि वीडियो में बताया गया है। इससे बच्चा जल्दी सीख सकता है। अगर आपको इस बारे में कुछ और जानना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।